3 दिन से लगातार बारिश हो रही है और 2 दिन की छुट्टियों के बाद आज स्कूल भी खुल गया है। निकी चली गई है स्कूल और मैं आ रखी हूँ बाहर। हल्की हल्की बारिश लग गई है, अभी भी फिर से हल्की हल्की बारिश लग गई है, ये देखिए। और मैं सुबह सुबह चाय का आनंद ले रही हूँ, चाय पी रही हूँ। देखिए गुड़ वाली चाय है। एक बार की चाय तो पी ली मैंने, जब घूमने गई थी तब बारिश नहीं लगी थी, तो अभी बारिश लग गई है। और घूमने से आने के बाद मैंने नाश्ता बनाया निक्की के लिए।